हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको कोल्ड की एक ऐसी रेमेडी बताने जा रही हूँ जिससे हमारा कोल्ड काफ़ी हद तक ठीक हो जाता है। और इस पोटली को कोई भी यूज़ कर सकता है, चाहे वह छोटा हो चाहे बड़ा हो। चलिए इस पोटली की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर मैंने लगभग 2 चम्मच अजवाइन को ले लिया है। अब इस अजवाइन को गैस पर एक तवा रख देना है और उस अजवाइन को इस तवे पर डाल देना है और गैस को बिल्कुल सिम कर देना है। अब इस अजवाइन को धीरे धीरे रोस्ट करना है। इसको आपको कंटिन्यू चलाते जाना है। गैस को सिम पर ही रखना है। धीरे धीरे अजवाइन में से खुशबू आने लगेगी और इसका कलर चेंज होने लगेगा। इसको रोस्ट करते समय लगभग 5 से 10 मिनट लगेंगे। जब अजवाइन से बहुत अच्छी खुशबू आने लगे और इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए, ये देखिए इसका कलर थोड़ा थोड़ा चेंज होने लगा है और आपके पूरे किचन में अजवाइन की बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। अब इस स्टेज पर गैस को बंद कर दीजिए। अब एक रुमाल पर इस अजवाइन को निकाल लीजिए। अब इसको इकट्ठा करके इसकी एक पोटली बना लीजिए। ये देखिए मैंने इसकी पोटली बनाकर तैयार कर ली है। अब इस पोटली को आप अपने बच्चे के आगे इस तरह रख दीजिए। अगर आपका बच्चा 6 महीने का या 1 साल का है तो उसके आगे इस तरह रख दीजिए। अगर कोई बड़ा है तो उसको वो आसानी से स्मेल कर सकता है। इस पोटली को सूंघने से हमारे कोल्ड में काफ़ी हद तक रिलीफ हो जाता है।